الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني حاضرین جمعہ، آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور آپ کا ادب۔ محبت ایک ایسی چیز ہے جس سے چیزیں آسان ہو جاتی ہیں۔ ایک چڑیا کے انڈے سے بچے نکلتے ہیں، ایک مادہ بچہ جنتی ہے، ایک ماں اپنے بچے کو 9 مہینے کے بعد پیدا کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالی اس ماں کے دل میں، اس چڑیا کے دل میں، اس مادہ کے دل میں محبت کا ایک اتھاہ سیلاب ڈال دیتا ہے، کیونکہ اسی محبت کی وجہ سے ایک ماں کے لیے لمحہ لمحہ بچے کا ڈائپر بدلنا آسان ہو جاتا ہے۔ اسی محبت کی وجہ سے ماں کے لیے یہ آسان ہو جاتا ہے کہ بچے کو سوکھے میں سلائے، خود گیلے میں سولے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ وہ محبت نہ پیدا کرے تو پھر ماں کے لیے یہ باتیں مشکل ہو جائیں گی۔ تو جتنا ہی بچہ چھوٹا ہوتا ہے، جتنا ہی بچہ نازک ہوتا ہے، محبت کی کیفیت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا سے ماں کے دل میں شدید ہوتی ہے۔ بچہ جتنا ہی چھوٹا ہوتا ہے، مادہ اپنے بچے کو اپنے سے اتنا ہی جدا نہیں ہونے دیتی ہے۔ بچہ جس طرح سے بڑا ہوتا جاتا ہے، ماں فاصلے کو برداشت کرتی ہے، لیکن بچہ جتنا ہی ناتواں ہوتا ہے، جتنا ہی نازک ہوتا ہے، جتنا ہی کمزور ہوتا ہے، ماں بچے سے فاصلے کو اور جدائی کو اتنا ہی برداشت نہیں کر پاتی ہے۔ یہ کوئی اختیار کا معاملہ نہیں ہے، یہ عطا کا معاملہ ہے، یہ کوئی خرید و فروخت کا مسئلہ نہیں ہے، نوازش کا مسئلہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے
उन बच्चों की परवरिश के लिए मुस्लिम और काफिर की तफरीक किए बगैर, जानदार और गैर जानदार की तफरीक किए बगैर, इंसान और जानवर में फ़र्क किए बगैर अल्लाह तबारक व तआला ने इस निज़ाम कायनात को उस्तुवार रखने के लिए और चलाने के लिए दिलों में मोहब्बत का यह सिस्टम डाल दिया है। क्योंकि मोहब्बत होगी काम आसान हो जाएगा। जब वही मोहब्बत बड़े की तरफ से होती है तब शफ़क़त का नाम दिया जाता है, जब वही मोहब्बत छोटे की तरफ से होती है अदब का नाम दिया जाता है। मोहब्बत बाप की तरफ से हो और उस मोहब्बत के रद्द अमल में, उस मोहब्बत की वजह से जो एक्शन होता है उसे शफ़क़त का नाम दिया जाएगा। और वही मोहब्बत जब बेटे की तरफ से होगी और उसी मोहब्बत की वजह से जो एक्शन जन्म लेता है, जो अमल जन्म लेता है, उसे अदब का नाम दिया जाता है। तो जब छोटे की तरफ से हो तो वही अदब बन जाता है, वही एहतराम बन जाता है। बड़े की तरफ से हो तब उसी को शफ़क़त कहते हैं। वजह दोनों की एक है। यहाँ भी मोहब्बत की वजह से शफ़क़त जन्म लेती है, यहाँ मोहब्बत की वजह से एहतराम जन्म लेता है। तो रसूले गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से अगर मोहब्बत है तो उस मोहब्बत से जन्म लेता है अदब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का, फिर ज़ाते रिसालत में आपका अदब जन्म लेता है, हदीसे रिसालत में आपका अदब जन्म लेता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीसों पर अमल करने का अदब जन्म लेता है। अदब की जितनी शक्लें हैं, एहतराम की जितनी शक्लें हैं, वो सारी लें फिर इस मोहब्बत के नतीजे में जन्म लेती हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मोहब्बत को जुज़्वे ईमान करार दिया। और इस मोहब्बत की वजह से जो अदब होता है उस अदब की मिसालें जरा देखिए, और इस मोहब्बत को जो मकाम दिया है उस मकाम का अंदाजा जरा कीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खुद फरमाते हैं, सलासुम मन कुन्ना फीही वजदा हलावत अल ईमान, के तीन बातें जिसमें होंगी वो ईमान का टेस्ट, उसका जायका, उसकी मिठास पाएगा। उसमें से एक बात यह है, अय यकून अल्लाह व रसूलहु अहब्बा इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, के उसके यहाँ अल्लाह और रसूल की महब्बत उन दोनों के अलावा से सबसे ज्यादा हो। यानी अल्लाह की मोहब्बत और रसूल की मोहब्बत सबसे ज्यादा हो। जब वो अपने दिल में ये कैफियत पाएगा कि अल्लाह और रसूल की मोहब्बत माल से भी ज्यादा है, अल्लाह और रसूल की मोहब्बत औलाद से भी ज्यादा है, अल्लाह और रसूल की मोहब्बत माँ बाप से भी ज्यादा है, तो ईमान की चाशनी, उसका नूर, उसकी कैफियत, उसकी रोशनी, उसकी चमक, उसकी दिलकशी, उसकी रानाई वो अपने दिल के अंदर महसूस करेगा, उसकी ठंडक वो पाएगा जब ये बात पैदा हो जाएगी उसके यहाँ। हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम तारीख की सीरत की छोटी छोटी किताबों में ये बात लिखी हुई है। रसूले गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मदीना जाते हैं, हर जर्रा जाने सार आप पर है, हर दिल चाहता है उसके यहाँ आप ठहरें, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने यह एज़ाज़, ये नेमत हजरत अबू अय्यूब अंसारी की किस्मत में लिखी थी, ज़हन नसीब रसूले गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम। हजरत अबू अय्यूब अंसारी क्या मेहमान होते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम नीचे वाले ग्राउंड फ्लोर पे होते हैं, यानी जो ज़मीन से जुड़ा हुआ घर है उस घर में अल्लाह के रसूल क़याम पज़ीर होते हैं, और उसके ऊपर वाले में हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़याम करते हैं। फिर रात का वक्त आता है, रिवायत के अल्फाज हैं, फजाला अबू अय्यूब ला यनामु युहाज़िरु अन यतनासरा अलैहिल गुबारु व यतहर्रका फयूज़ीहि। मोहब्बत रसूल से अदब की जो शाख जन्म लेती है, मोहब्बत रसूल की ज़मीन से अदब का जो सुर्ख गुलाब खिलता है, उसकी दिलकशी, उसकी नाजुकी और उसकी रानाई का आलम यह है कि फिर अबू अय्यूब को रात में नींद न आई। अबू अय्यूब को रात में नींद न आई, उन्हें यह ख्याल परेशान किए जा रहा है कि मैं चलूंगा, मैं करवटें बदलूंगा, हम लोग इस घर में चलेंगे, घर में चलने की वजह से, करवटें बदलने की वजह से इस घर की छत से जो गुबार निकलेगा वो गुबार रिसालत में आपकी जात पर गिरेगा, आपके ऊपर गिरेगा, नींद नहीं आई और आप हरकत करेंगे, उस हरकत से खटपट की आवाज आएगी, वो रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अजियत पहुंचाएगी, कदमों की आप आपके कानों में जाएगी, आप सो न सके,
रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से आके अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, हमें ऊपर रहने में बड़ी मशक्क़त हो रही है, नीचे अगर हमको इजाज़त मिल जाए तो क्या अच्छा हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने अर्ज़ किया, अबू अय्यूब, मेरे लिए आसानी इसी में है, लोग मिलने के लिए आते हैं, जब लोग मिलने के लिए आएंगे मैं ऊपर रहूंगा, लोगों को चढ़ करके जाना पड़ेगा। और जानते हैं उस जमाने की सीढ़ियां कोई आज की सीढ़ियों की तरह तो थी नहीं, लकड़ी की सीढ़ी होती थी, तो फिर लकड़ी की सीढ़ी पर चढ़ना, एक चढ़ रहा है तो दूसरा नहीं चढ़ सकता, कोई उतर रहा है तो दूसरा नहीं चढ़ सकता। तो कहा मेरे लिए सहूलत ग्राउंड फ्लोर में रहने में है और सहूलत इसी में है कि तुम ऊपर रहो। तो फिर हजरत अबू अय्यूब माने, लेकिन फिर जब अबू अय्यूब मान गए और ऊपर रहने लगे तो मशहूर बात है, आपने सबने पढ़ा होगा, सुना होगा, किसी वजह से घड़ा टूट गया, घड़ा टूटने की वजह से पानी छत पे फैल गया। हजरत अबू अय्यूब अंसारी ने उस जमाने में ठंडक का मौसम था, अपने लिहाफ को उस पे पानी पे डाल दिया ताकि पानी का कोई कतरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ना गिरे। ये मोहब्बत की वजह से अदब है और रसूलुल्लाह का एहतराम है। हजरत मोहम्मद इब्ने सीरीन फरमात के बारे में आता है, काना मोहम्मद इब्ने सीरीन यतहद्दस फयज़हक, गुफ्तगू कर रहे होते थे, हंस रहे होते थे, बात चल रही है, लोगों की बैठक है, चौपाल है, घर में बैठे हैं, चौपाल पे बैठे हैं, चौराहे पे बैठे हैं, मजलिस लगी हुई है, गुफ्तगू हो रही है, बात हो रही है, हंसी छूट रही है, मुस्कुराहटें हो रही हैं, अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस आ जाती है, फैज़ा जाल हदीस खशिया, जब हदीस आ जाती तो खामोश हो जाते, फिर आवाज कि वो कैफियत बदल जाती, हंसी की वो कैफियत बदल जाती है। एहतराम हदीस रसूल इस कदर है, गुफ्तगू कर रहे हैं, हंस रहे हैं, हदीस सुनाई देती है, हदीस की बात आती है, गुफ्तगू में ब्रेक लग जाता है, हंसने में ब्रेक लग जाता है। मैं ये नहीं कहता हदीस आए तो आप हंस नहीं सकते, मैं कहता हूं अदब का एक अंदाज यह है, अदब को बरतने का एक सलीका यह है, यह कोई फर्ज चीज तो नहीं है लेकिन मोहब्बत की अलामत जरूर है। हजरत अबू ज़नाद के बारे में आता है, काला अबू ज़नाद, वो फरमाते हैं, काना सईद इब्नुल मुसैब वह हुआ मरीज, हजरत सईद इब्नुल मुसैब बीमार हैं, तकलीफ से दो चार हैं, यकूल अक़ईदूनी, फरमाते हैं मुझे बैठा दो, फइन्नी उज़िमु अन उहद्दिसा हदीसा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अना मुस्तजून, के कहते हैं कि मुझे बैठाओ, अक़ईदूनी मुझे बैठाओ, मुझे ये बात बहुत गिरा गुजरती है, मुझे ये बात बहुत बड़ी लगती है कि मैं बैठा रहूं, मैं बैठा रहूं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की हदीसों में लेटा रहूं, मैं लेटा रहूं और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की हदीस लेट के बयान करूं, ये मुझे पसंद नहीं है, इसलिए मुझको बैठा दो। ये हाल है लोगों का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के अदब का, ये अदब का ये अंदाज और अदब का ये सलीका कोई खाना साज नहीं है, कोई घर का बनाया हुआ नहीं है, कोई अल्फाज की मीनाकारी नहीं है, किसी खतीब की खिताबत का जोश नहीं है, कोई फसाहत लिसानी बलागत कलाम नहीं है, बल्कि ये कुरान की आयत की तशरीह है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने जो फरमाया है उसी का एक प्रैक्टिकल नमूना है। अल्लाह तबारक व तआला ने शान रिसालत माब हुब्बुल्लाह हबीबुल्लाह मुहिब्बुल्लाह महबूबुल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सिलसिले में अल्लाह तबारक व तआला ने अदब का यह अंदाज खुद ही बताया है। फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिल क़ौली कजहरी बाज़िकुम लिबाज़िन अम तहबता आमालुकुम وانتم لا تشعرون کہا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی نبی کی آواز پہ تمہاری آواز بلند نہیں ہونی چاہیے نبی گفتگو کر رہے ہوں تمہاری گفتگو کا لیول نہیں بڑھنا چاہیے نبی کی آواز پر تمہاری ساؤنڈ کا لیول تیز نہیں ہونا چاہیے جب نبی کے سامنے ہو تو ذرا ہلکے میں بات کرو ذرا آواز دھیمی کر کے بات کرو تمہاری سانسیں بھی بڑے ادب سے نکلنی چاہیے تمہارے ہاتھوں کی حرکت بھی بڑے ادب سے ہونی چاہیے ولا تجہروا له بالقول کجہری بعضکم لبعض اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے مت بلاؤ جیسے لوگوں کو بلاتے ہو ایسے مت بلاؤ جیسے لوگوں کو بلاتے ہو بے تکلف ارے یار ادھر آ اے فلنواں یا فلانے یا آواز تیز کر کے یا بلند کر کے किसी भी तरह से चीख करके नहीं। रसूलुल्लाह से या एक बात अहले हदीसों याद रखो, अहले हदीसों एक बात याद रखो, यकीनन अल्लाह के रसूल के बाप का नाम अब्दुल्लाह है, यकीनन रसूलुल्लाह की माँ का नाम आमना है, यकीनन रसूलुल्लाह के चचा का नाम अबू तालिब है, यकीनन वैसे ही आप आदम की औलाद हैं जैसे हम आदम की औलाद हैं, यकीनन कुरान ऐलान करता है कि रसूलुल्लाह भी बशर हैं।
तुम भी बशर हो, वो भी इंसान हैं, तुम भी इंसान हो, तुम्हारे भी माँ बाप हैं, आपके भी माँ बाप थे, आप भी खाते पीते थे, तुम भी खाते पीते हो। लेकिन खुदारा ये समझना, जरा ये समझने की बात है, रसूलुल्लाह और हम एक जैसे नहीं। रसूल की जात अलग है, हमारी जात अलग है, वो अर्श है, हम फर्श हैं, दोनों में कोई बात ही नहीं है, दोनों में कोई मुआसना ही नहीं है। वो चीज ही अलग है, वो जात ही अलग है, उनका तसव्वुर ही नहीं हम कर सकते, वो क्या मकाम है और उनका क्या दर्जा है। ये बात ठीक है, आप भी बशर हैं, हम भी बशर हैं, ये बात ठीक है, वो भी इंसान है, हम भी इंसान हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, जैसे लोगों को बुलाते हो वैसे रसूल को नहीं बुला सकते। या मोहम्मद कह के नहीं, या रसूल अल्लाह कह के बुलाओ, या मोहम्मद कह के नहीं, या रसूल अल्लाह कह के बुलाओ। यानी अल्लाह के रसूल जब मौजूद थे, जब मौजूद थे जभी तो कोई अरे रसूल कहेगा, अल्लाह का रसूल जब है नहीं तो अरे रसूल क्या कहे। नहीं, उस वक्त की बात, उस वक्त कहा गया, उस वक्त भी ये बात कहेगी कि इस तरह नहीं बुला सकते जैसे आपस में तुम एक दूसरे को बुलाते हो। अगर ऐसा करोगे, अगर ऐसा करोगे तो अंदेशा है कि तुम्हारा नमाज, तुम्हारे रोजे, तुम्हारी नमाज चली जाए, तुम्हारे रोजे चले जाए, तुम्हारा हज बर्बाद हो जाए, तुम्हारे सदके का कोई अजर ना हो। वन तुम लाता शुरून, और तुम्हें एहसास तक ना हो। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब है। अदब करने के लोगों ने अपने अपने तरीके बना लिए हैं, अदब करने के लोगों ने अपने अपने तरीके बना लिए हैं। मैं उन तरीकों की बात नहीं करता, वो तो ख्वाहिशात में मबनी है। याद रखिए, जो लोग ये बात कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मामला तो वो है कि अदब न किया जाए, अदब का ख्याल न रखा जाए, अदब के लिए पेशबंदी न की जाए, एक बात तो ये है। और एक बात ये है कि रसूलुल्लाह के अदब में, रसूलुल्लाह के अदब में अपने ख्यालात को अहमियत दी जाए। तो याद रखिए, रसूलुल्लाह का अदब ख्वाहिशात में भी है, रसूलुल्लाह का अदब ख्यालात में भी है, रसूलुल्लाह का अदब नजरियात में भी है। तुम्हारा अंदाज़े मोहब्बत अलग है, तुम्हारा अंदाज़े मोहब्बत नबी के अदब से मेल नहीं खाता है, तुम्हारा अंदाज़े मोहब्बत शान रिसालत मआब से मैच नहीं करता है। तुमने आमद मुस्तफ़ा के लिए खुशी दिल में पैदा हुई, यकीनन तुमने हर अदा पूरी कर ली, हर अदा पूरी कर ली। तुम्हारे ख्याल में म्यूजिक बजाने का ख्याल आया, अदब रसूल में, मोहब्बत रसूल में तुमने म्यूजिक बजा लिया। तुम्हें रक्स करने का ख्याल आया, तुमने बदन भी हिला डुला लिए मोहब्बत रसूल के नाम पे। तुम्हें नारा लगाने का ख्याल आया, तुमने नारा भी लगा लिया मोहब्बत रसूल और अदब रसूल के नाम पे। तुम्हें शरबत पीने का ख्याल आया, तुमने शरबत भी पिया और पिला लिया अदब रसूल के ख्याल में। लेकिन याद रखो, हमारे ख्वाहिशात, हमारे नजरियात, हमारे ख्यालात में भी पाबंदी है, इसमें भी अदब का मकाम है। मुस्तफ़ा के प्यारों को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानेसारों को भी ये प्रॉब्लम आती थी, मोहब्बत रसूल में वो कुछ भी करना चाहते थे। मोहब्बत रसूल जब उनके अंदर जोश मारता था तो वो भी दुनिया को देखते थे कि दुनिया में अदब का ये तरीका है, दुनिया में मोहब्बत को निखारने और मोहब्बत को जतलाने का यह अंदाज है। एक कोई हीरा जाते हैं, कोई शाम जाते हैं, वहां से देख के आते हैं कि लोग अपने बादशाहों को सजदा कर रहे हैं, लोग अपने पादरियों को सजदा कर रहे हैं, लोग अपने उलमा को सजदा कर रहे हैं। लोगों ने जब देखा, बाज सहाबा ने जब ये बात देखी, उनके दिमाग में ये बात पैदा हुई कि जब दुनिया के किसी बादशाह को सजदा किया जा सकता है, दुनिया में जब किसी पादरी को सजदा किया जा सकता है, तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का मकाम तो कहीं बुलंद बाला है, हम क्यों ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के लिए सजदा करें। मोहब्बत की वजह से यह ख्याल आया था और उस ख्याल की वजह से अदब का यह अंदाज समझ में आया था। लेकिन आइए देखते हैं, क्या अदब का हर अंदाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की चाहतों से मेल खाए हुए बगैर अपनाया जा सकता है। तो इन्होंने जब ये आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से अर्ज किया, उनके भी पेशानियों में सजदे ताज़ीमी तड़प रहा था। अजमत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, एहतराम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का सजदा, हजार सजदे एक नहीं, उनकी पेशानियों में तड़प रहे थे, उनके ख्यालात में तड़प रहे थे, उनके नजरियों में छलक रहे थे, सब कुछ हो रहा था। दिल की दुनिया में बात थी कि रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की इजाजत हो, एक नहीं हजार सजदे, हजार बुलंद वाला कैफियत के साथ रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के एहतराम में हम करें। लेकिन
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये तुम्हारी मोहब्बत ठीक है, तुम्हारा अदब और एहतराम ठीक है, लेकिन इस मोहब्बत और इस अदब और एहतराम की अलामत में ये सजदे की अलामत जायज़ है। इसलिए यहाँ जब अदब रसूल की बात चल रही है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदब की बात चल रही है, तो इसमें यह बात भी जानना ज़रूरी है कि अल्लाह के रसूल का अदब क्या है और क्या नहीं। इसलिए ख्यालात में भी अदब की ज़रूरत है। किसी साहब ने कहा कि अरे अमल मोहब्बत की दलील नहीं है, अमल मोहब्बत की दलील असल जज्बा है, असल जज्बा है। नहीं भाई, अमल मोहब्बत की भी दलील है, अमल निफाक की भी निशानी है, अमल कुफ्र की भी दलील है, अमल ईमान की भी दलील है, अमल दोनों बातों की दलील है। कहते हैं चलिए अमल मुनाफिक भी करते थे, हम कहते हैं मुनाफिकों के लिए भी दुश्मनी की दलील अमल ही है और ईमान वालों के लिए भी मोहब्बत की दलील अमल ही है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तिबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मकाम मिला उनके अमल के नतीजे में, मुनाफिक का निफाक खुला उसके अमल के नतीजे में। मुनाफिकीन का जो निफाक कैसे पता चला, उन्होंने कोई ऐसा अमल किया, उन्होंने अदब के खिलाफ कोई ऐसा काम किया जिसकी वजह से लोगों को पता चल गया कि ये मोमिन नहीं मुनाफिक है। आप देख लीजिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारों को मकाम किस बुनियाद पर मिल रहा है, अमल मोहब्बत की निशानी के तौर पर खुल के आता है, एक ऐलान होता है। मैं अपने खुतबों में ये बात अक्सर कहा करता हूँ कि रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंदे का ऐलान किया है, कोई मुश्किल घड़ी है। सिद्दीक अकबर, फारूक आजम, दीगर सहाबा ने अपने अपने ढंग से, अपने अपने अंदाज से अपनी मोहब्बतें लुटाने का फैसला किया हुआ है। आज फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यह फैसला किया हुआ है कि आज मैं जितना लेके जाऊँगा उतना कोई नहीं लेके जाए, यह फैसला किया हुआ है कि आज मैं जितना लेके जाऊंगा उतना कोई नहीं लेके जाएगा। इसलिए घर का सामान आधा कर दिया, अगर चार प्लेट है तो दो इधर दो उधर, अगर चार बिस्तर है तो दो इधर दो उधर। बार्टर सिस्टम था, जंग का मामला था, उसमें हर चीज की जरूरत पड़ती है और बार्टर सिस्टम में तो चीजों से चीजों का तबादला ज्यादा होता है, दिरहमो दीनार का मामला कम होता था। तो घर का जो सामान था, चाहे बिस्तर हो, चाहे प्लेट हो, चाहे झाड़ू हो, चाहे खाने पीने की चीज हो, चाहे दिरहमो दीनार हो, सारी चीजों को फारूक आजम ने आधा आधा कर लिया। और जब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचते हैं तो जाहिर सी बात है सामान का रंग देख करके अल्लाह के रसूल समझ गए कि शायद ये घर का कुछ छोड़ा भी है कि नहीं छोड़ा है। सामान देख करके समझ में आ गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फारूक आजम की तरफ तवज्जो किया और फरमाया कि फारूक लाए क्या और छोड़ के, मतलब घर में भी कुछ बाकी रखा है। कहा अल्लाह के रसूल आधा बाल बच्चों के लिए छोड़ा। उसके बाद महसूस उन्हें हुआ होगा कि मैं तो फुस, तो मैं कामयाब हो गया। लेकिन उसी मजलिस में एक और है सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनके भी सामान का रंग ढंग कुछ ऐसा ही था जिससे ऐसा लग रहा था कि शायद घर में ना कुछ छोड़ा हो, मगर सामान थोड़ा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ निगाह उठाई, कहा सिद्दीक कुछ लाए हो कि सब लाए हो कि कुछ छोड़ा भी है। कहा अल्लाह के रसूल घर में अल्लाह और रसूल का नाम छोड़ के आया हूं। फारूक आजम यहां पर चीख पड़े कि अल्लाह की कसम सिद्दीक से आगे नहीं बढ़ा जा सकता, सामान थोड़ा है। लेकिन वो थोड़ा सा सामान उनके जज्बे की दलील है, किस जरिया, अमल के जरिया। सामान थोड़ा है उनके जज्बे की दलील है क्योंकि उन्होंने घर में कुछ छोड़ा ही नहीं। इसीलिए मैं कहता हूं अगर सिद्दीक अकबर के इख्तियार में उस वक्त सारी समुंदरों का पानी होता तो एक एक कतरा रिसालत मआब के कदमों में ला के डाल देते, अगर उनकी ताकत में आसमान के सारे सितारे होते तो सारे सितारों को तोड़ करके रिसालत मआब के कदमों में ला के डाल देते, अगर उनके इख्तियार में सूरज और चांद की रोशनी होती एक एक किरण ला के कुर्बान कर देते, अगर उनके इख्तियार में सारी जमीन के खजाने होते और पहाड़ के नीचे छुपे हुए सोने चांदी के कान होते तो सारी चमक और सारी दिलकशी सारे खजानों को रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल देते। इसलिए कि इरादा बड़ा कायनात गिर था, इरादा करोड़ों का था, चीज थोड़ी थी। तो यह अमल था, अमल की वजह से सिद्दीक अकबर का मकाम बुलंद हुआ। वो खातून मेरे दोस्तों, लेकिन हमारे यहां एक मसला है, मैं बात थोड़ा खत्म करने की तरफ आऊं, हमारे यहां एक मसला है, हम मोहब्बत नहीं सीखते और मोहब्बत सिखाते भी नहीं।
हम मोहब्बत सीखते नहीं और मोहब्बत सिखाते भी नहीं। इसीलिए जो इर्तिदाद हो रहा है, मैं जब मोहब्बत रसूल पे बात करता हूँ तो इर्तिदाद की ज़रूर बात करता हूँ, दीन बदलने की ज़रूर बात करता हूँ। आज दीन बदलने के वाक़ियात, आज दीन छोड़ने के वाक़ियात जो ज़्यादा हो रहे हैं और बहुत सारा शादियों के ज़रिया या बुराइयों के ज़रिया जो हो रहा है ज़्यादा, वो क्यों हो रहा है? उसका बड़ा नुस्खा बताया जाता है, बड़ी बातें बताई जाती हैं, लेकिन उसमें एक सबसे बड़ा पॉइंट जो है वो मोहब्बत है। मोहब्बत है, ये मोहब्बत चूंकि हमने कमाया नहीं, इस मोहब्बत को लेने के लिए हमें कुछ करना नहीं पड़ा है, तो हमें कुछ करना नहीं पड़ा तो हमारे पास कुछ है ही नहीं जिसको हम खोएं। वो खातून को देखिए, पहले उसकी मिसाल पेश करता हूं, फिर मैं इस गुफ्तगू पे आता हूं। बनी दीनार की वो खातून, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा जंग से वापस आ रहे हैं, जंग के बारे में कुछ अजीब व गरीब खबरें उसने सुनी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की अफवाह उड़ी है। वो अफवाह उस खातून के कानों तक भी पड़ी है। वो खातून अंदेशे में है, उसका बाप भी, उसका शौहर भी, उसका भाई भी, तीनों उस जंग में हैं, लेकिन अंदेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। वह खातून रास्ते में जाके खड़ी हो जाती है, जंग से आने वाले सिपाहियों से पूछती है, अल्लाह के रसूल का क्या हाल है? लोग कहते हैं अल्लाह के रसूल तो खैरियत से हैं, लेकिन तेरा बाप इस जंग में शहीद हो गया। फिर लोग आते हैं, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खैरियत पूछती है। लोग बताते हैं रसूलुल्लाह तो खैरियत से हैं, मगर तेरा भाई इस जंग में शहीद हो गया है। फिर कुछ देर गुजरते हैं और रसूलुल्लाह की खैरियत पूछती जाती है। लोग कहते हैं कि रसूलुल्लाह तो खैरियत से हैं, तेरा शौहर इस जंग में शहीद हो गया है। फिर अभी मुतमईन नहीं होती है, कहती है आरूनी ही, मुझे दिखाओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर आते हैं, आप सही सालिम दिखते हैं, तो तारीख ने यह जुमला महफूज किया, हदीसों का यह जुमला हर खतीब की जुबान से आप सुनोगे, सबको ये जुमला याद है, खुल्लो मुसीबतिन बादका जललुन या रसूलल्लाह, हर मुसीबत आपके बाद आसान है अल्लाह के रसूल। ये औरत ये जानते हैं ये मोहब्बत का कौन सा वाकया था, उसकी मां गुजर गई थी, उसकी कायनात बिखर गई थी, उसके घर की छत उड़ गई थी, उसके घर की दीवारें गिर चुकी थी, उसका शौहर शहीद हो चुका था, उसके बच्चे यतीम हुए थे। अब बच्चों को सहलाने के लिए कोई बाप नहीं घर में रहा, कोई शौहर नहीं घर में रहा, उसकी सारी दुनिया उजड़ गई, लेकिन उसने उस मौके पर भी पूछा रसूलुल्लाह कैसे हैं। उसका बाप जो उसके सर पे शफकतों का हाथ रख सकता था, उसके बुरे में जो उसके काम आ सकता था, उसका घर छूटने पे जो घर देने वाला था, वह भी इस दुनिया से चला गया, मगर उसको फिकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के। उसका भाई जो इसमत उसकी इसमत का मुहाफिज है, उसके गुरूर का मुहाफिज है, उसकी रानाइयों का मुहाफिज है, उसकी दिलकशियों का मुहाफिज है, उसके लिए दीवार है, उसके लिए एक दरख्त है, वह भाई भी इस दुनिया से जा चुका है, मगर उसे अपने भाई की भी फिक्र नहीं है, रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की जात की फिक्र है। यह मोहब्बत, यह मोहब्बत कैसे आई? इस मोहब्बत को बटोरने के लिए, इस मोहब्बत को समेटने के लिए भाइयों को कुर्बान किया लोगों ने, बापों को कुर्बान किया लोगों ने, शोहरों को कुर्बान किया लोगों ने, अपनी माओं के आंसुओं को देखा बिलक रही हैं, उनके दुपट्टों को भीगता हुआ देखा, अपने घरों को ताराज होते हुए देखा, खजूरों के बागात को उजड़ता हुआ देखा, घर छोड़ी, जायदाद छोड़ी, जमीन छोड़ी, बाप कट गया, भाई कट गया, शोहर चला गया, माएं जो है बेजो औलाद की हुई, औरतें बेवा हो गईं, तब जाकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कतरा कतरा जमा होती रही, बारिश बारिश जमा होती रही, बूंद बूंद जमा होती रही, और फिर उनके लिए यह मुश्किल हो गया। उनको फिर अगर कहा जाता कि पूरी कायनात ले लो मगर कलिमा के एक हर्फ से दस्तबरदार हो जाओ, तो वो नहीं होते थे, इसलिए कि वो कलिमा पाने के लिए उन्होंने अपना घर खोया है, वो कलिमा पाने के लिए उन्होंने अपना बाप खोया था, वो कलिमा पाने के लिए उन्होंने अपना सुहाग उजाड़ा था, इसीलिए उनके लिए सबसे मुश्किल काम इस दुनिया में अगर कोई था तो इस कलिमे को छोड़ना था, इस दीन को छोड़ना था, इस काली कमली वाले के दामन को छोड़ करके कहीं जाना था, सबसे मुश्किल काम था। हमने अपनी बेटियों को मोहब्बत नहीं सिखाई, हमने अपनी औलाद को रसूलुल्लाह की मोहब्बत नहीं सिखाई। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सिखाई होती तो जब वो दीन छोड़ करके कहीं एक कदम बढ़ाती तो उसका सीना चरचराने लगता, सारी शाखें टूटने लगती, टूटने की उस आवाज से वो दहशत ज़दा हो जाती, मोहब्बतों की सारी लकीरें कटती, अपनी मोहब्बतों को जब वो कत्ल होता हुआ देखती, खून के धारे देखती, पलट आती,
पलट आती, क्योंकि रसूल की मोहब्बत उसको घर में सिखाई गई है। फिर उसके दिल में ख्याल आता, और रही कुल मखतूम में नबी का जो चेहरा देखा है, इब्ने हिशाम की सीरत में नबी का जो चेहरा देखा है, कुरान पाक के औराक में नबी का जो चेहरा देखा है, उस चेहरे पर नूर को मैं छोड़ के कैसे जाऊं, जिस कुरान को मैं पढ़ा करती थी उसकी तिलावत को छोड़ करके कैसे जाऊं, जिस नबी के यारों की सीरत में पढ़ा करती थी नबी के उन यारों को छोड़ कर कैसे जाऊं, क्योंकि मोहब्बतें उसने इतनी जमा करके रखी हैं। वो मोहब्बतों का पानी और उन मोहब्बतों का दरिया जब कुफ्र की जो है जलती हुई आग से टकराता है, छनाक छनाक की आवाज आती है, पलट जाती है, क्योंकि इतनी सारी मोहब्बत उसने जमा करके रखी है। उसके मां बाप ने रसूल की ऐसी मोहब्बत सिखाई है, कुरान की मोहब्बत सिखाई है, हदीस की मोहब्बत सिखाई है, सहाबा की मोहब्बत सिखाई है, सीरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ाया है। ये सारी मोहब्बतें दीवार बन करके, गुलाब की फूल बन करके, शाख बन करके, चमक बन करके, रोशनी बन करके उसको खींच रही हैं। लेकिन जब कोई धागा ही नहीं है, यहां तो रस्सियां छोड़िए, दीवारें छोड़िए, घर छोड़िए, महल छोड़िए, यहां कोई धागा ही नहीं है, कंधे पे कोई चीज ही नहीं है, किस क्या खो रही है वो? कुछ भी तो नहीं खो रही है। जब कुछ खो ही नहीं रही है तो उसको जाने में क्या परेशानी है? किसी बच्चे के लिए जब कुछ खोना ही नहीं है, खोने के लिए उसके पास कुछ है ही नहीं, तो उसको कदम यहां से वहां करने में परेशानी क्या है? खोने के लिए कुछ जमा किया हो मेरे भाई, तब तो परेशानी होगी। उन लोगों ने नबी के चेहरे से मोहब्बत की थी, नबी के लिबास से मोहब्बत की थी, नबी के बालों से मोहब्बत की थी, नबी के पसीने से मोहब्बत की थी, नबी के कुरान से मोहब्बत की थी, नबी की हदीसों से मोहब्बत की थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकात से जुड़ी हुई एक एक चीज़ से मोहब्बत की थी। तब आखिर में बात कह करके बात ख़त्म करता हूँ, तब अदब का ये सलीका आया था। ये बात सुनिए और बात ख़त्म करते हैं। क़ीला इन्ना रजुलन सअला अब्बासा रज़ियल्लाहु अन्हु अअन्ता अकबरु अम रसूलुल्लाह। कहते हैं कि हजरत अब्बास, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के चचा हैं, वो चचा नहीं थे, बाप भी थे। अल्लाह के रसूल खुद कहते हैं कि अब्बास मेरा सिर्फ चचा नहीं, मेरा बाप भी है। वो चचा जो उम्र में बड़े थे, वो चचा जिनसे रसूलुल्लाह को शदीद मोहब्बत थी, उसी चचा से किसी ने सवाल किया, अमता अकबर अम रसूलुल्लाह, क्या आप बड़े हैं या रसूलुल्लाह बड़े हैं, यानी आपकी उम्र ज्यादा है या रसूलुल्लाह की उम्र ज्यादा है? सवाल का मतलब यह है कि आपकी उम्र ज्यादा है कि रसूलुल्लाह की उम्र ज्यादा है? अंता अकबरो, आप बड़े हैं या रसूलुल्लाह बड़े हैं? जवाब बड़ा सीधा था कि मैं बड़ा हूं। लेकिन बड़ा का लफ्ज अपने से ना जोड़ने पाए, बड़ा का लफ्ज अपने से ना जुड़ने पाए। इस अदब में जवाब देने के लिए लफ्जों को किस तरह तलाशा है, मोहब्बत अल्फाज तलाश लेती है, मोहब्बत जुमले ढूंढ लाती है, मोहब्बत अंदाज तलाश के ले आती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से अपने भतीजे के चचा को, अब्बास को, रसूलुल्लाह की हैसियत में मोहब्बत इतनी है कि वो जुमले तलाश लाते हैं, अल्फाज तलाश के ले आते हैं। फकाला रसूलुल्लाह अकबरु व अना वुलिदतु क़ब्लहु, कहा बड़े तो रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह अकबरु, बड़े तो रसूलुल्लाह हैं, व अना वुलिदतु क़ब्लहु, मैं आपसे पहले पैदा खाली हो गया है। क्या मोहब्बत ने अल्फाज तलाशे हैं, मोहब्बत ने क्या जुमले तराशे हैं, मोहब्बत ने क्या इबारत लिखी है? ऐसी इबारत रसूलुल्लाह के लिए लिखो, ऐसी बोल रसूलुल्लाह के लिए बोलो कि अदब का ऐसा नमूना पेश करो कि जिस अदब से मोहब्बत छलक रही हो, कहा मैं तो रसूलुल्लाह से पहले पैदा हो गया हूं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बड़े हैं। दूसरे अल्फाज हैं, हुआ अकबरो मिन्नी वाना असन्नो मिन्हो, वो मुझसे बड़े हैं, मैं उनसे बूढ़ा हूं, मैं उनसे ज्यादा सन वाला हूं। बड़े होने में ताकत है, कबीर कहने में, अकबर कहने में कुव्वत छलक रही है, ताकत छलक रही है, जुरात छलक रही है, रानाई छलक रही है, और असन कहने में बुढ़ापा छलक रहा है, कमजोरी छलक रही है, आजीजी छलक रही है। अपने आप को बूढ़ा कहा, कमजोर कहा, नातवा कहा, और रसूलुल्लाह के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया उसमें ताकत है, दिलकशी है, रानाई है, बड़ाई है, अजमत है। तो रसूलुल्लाह के लिए बड़े का लफ्ज इस्तेमाल हो, मेरे लिए कहीं बड़े का लफ्ज इस्तेमाल ना होने पाए। अदब का मैं नहीं कहता कि अगर वो कह देते मैं बड़ा हूं तो कोई गुस्ताखी हो जाती, मैं ये कहता हूं कि मोहब्बत क्या चीज है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदब के वो नमूने किस तरह के सिखाती है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कहने का मकसद सिर्फ ये है कि रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की मोहब्बत बड़े काम की चीज़ है, उसे सिखाना चाहिए और सीखना भी चाहिए।
जज्बे पैदा होने चाहिए। रसूलुल्लाह की सीरत को पढ़ते हुए आँख से कुछ टपकना चाहिए, दिल में कोई हलचल होनी चाहिए, अंदर कुछ खलबली मचनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता और ऐसा आप नहीं पाते अपने दिल में, तो सोचिए कि मेरा ईमान कमजोर है, मेरा ईमान कमज़ोर है। ईमान की कुछ रमक तो ऐसी यार, गुनाह तो सबसे होते हैं, गुनाह तो सबसे होते हैं, लेकिन एक बार ऐसा होना चाहिए ना कि रसूलुल्लाह को पढ़ने से एक रिक्कत तारी हो जाए, कुरान को सुनने से आंखें बह पड़े, ऐसा तो होना ही चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो टटोलिए अपने आप, देखिए अपने आप को, बाकी गुनाह सबसे होता है। मैं ये नहीं कहता कि गुनाह ही नहीं होगा, होगा, लेकिन वो मोहब्बत जब रहेगी तो मेंटेन करके चलेगी, बैलेंस रहेगा सब। मोहब्बत नहीं रहेगी, बैलेंस नहीं होने पाएगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला मुझको, आपको, सबको हिदायत अता फरमाए। आमीन।